मेरे दोस्त ने मुझको बोला कि सच्चे दिल से जिसको प्यार करो आंखें बंद करने पे उसका चेहरा आपके सामने जरूर आता है। मैंने भी आंखें बंद की, साला स्लाइड शो चालू हो गया। फिर समझ में नहीं आया कि रुकना किसके ऊपर है। सुबह जल्दी उठकर नहाने में जो खुशी है ना, बस वो मुझे नहीं चाहिए। आप चाहे कितनी भी अंग्रेजी क्यों ना सीख लो, अगर आपके पीछे कुत्ता पड़ गया तो हट हट ही करना पड़ता है। हेलो। हाँ हेलो बोलो। यार क्या बात है यार, तुम कोई फोन नहीं करती, कोई मैसेज नहीं करती, क्या हुआ, भूल गई क्या? यार तो मैं एक सच बात बताऊं। हाँ बताओ। तुम्हारी याद ही नहीं आती यार। कोयल सी तेरी बोली। क्या हुआ भाई? दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं, अच्छा, कौवे का आवाज आ रहा है भाई। क्या खाए थे? Well, I had a माल लंच। ए भाई, जानू मुझे तुमसे कुछ कहना है। हाँ जानू बोलो। मैं किसी और से शादी कर रही हूँ, तुम मुझे भूल जाओ। भूल जाओ? हेलो कविता, आई लव यू सीरियस। पहले की औरतें पति को चूड़ी और कंगना बजाकर जगाती थी और आजकल की औरतें सीधे कान के नीचे बजा रही है। डॉक्टर साहब, ओ डॉक्टर साहब, क्या है? आहो 7,000 कौची के बिल बनोइले बानी। छाती का अल्ट्रासाउंड करे हैं, उसका है। अल्ट्रासाउंड? गोर में मोच आइल तो छाती के अल्ट्रासाउंड करे हो।